भाई लोग क्या चला गया फाइनली बैक विद अनदर व्लॉग। तो यार हो रहा रात का बज रहे हैं तकरीबन 9 हो रहे हैं। तो व्लॉग अब स्टार्ट कर रहे हैं। सुबह से काम करके स्कूल का पढ़ के वेले होके अब हमने व्लॉग स्टार्ट किया है। अब जाके नीचे बैट बॉल खेलते गरीब लाइक तो वेलकम बैक टू व्लॉग। ठीक है शेख भाई आप क्या हाल है? बस भी आपका क्या हाल है? ठीक है 6 बंदे हम ठीक है यार बारी लगाओ जरा। ये किसकी बारी है? शाबाश यार अपनी बारी तो सही ले गया। ओ जा यार देख लो कौन सी बारी ले आया। ये कौन सी वीडियो ले आया यार ये भाई बारियां सड़ गई है दोबारा करते हैं बारियां दोबारा। शाबाश ये देखिए तो अच्छी भी है ना ये तो अच्छी भी है बंदा ये तो माने भी चल जो भी अच्छी है। ठीक हो गया क्या वो वीडियो ऑन ही नहीं हुई पाई थी। तो अब इनका वार है देखते हैं। तो उनका बेचारा है मेरा हो चुका है मगर वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया। वो इतना भाई ने रिकॉर्ड नहीं किया पाया। चलो खैर इसके आउट होने के बाद मेरी बैटिंग आती है यार मिलते बाद जैन भाई अपना एंगल बनाते हुए आपकी ओ हमारी लाइट गिर गई है और यहाँ पर्दा हो गया है।